राम राम सारे भाइयों ने भाई तुम सब तो स्वागत है मेरी वीडियो में भाई। तुम्हें पता पिछली वीडियो में ट्रैक्टर भी लिया है और भाई वहाँ तो स्पेंडल टूट दो अपने बुलडोजर तो बुलडोजर स्पेंडल बदल देंगे और बातें ट्रैक्टर चेंज कर रहे हैं और दे तो भाई वीडियो पूरा मजा आवे दो और फिर टोचर मारेंगे न्यू हालैंड और 55 तो पूरा मजा ले दे तो वीडियो और भाई लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर दीजिए ठोकते ले मजा भाई। ये स्पेंडल टायर तो खोल दिया अलग और भाई ये स्पेंडल दे रहे स्पेंडल भाई टूटो भी अजीब तरीके आते हैं ते टूट रहा हर बार यहीं ते टूट रहा बैरन भी फंस दो बैरन भी टूट दो भाई हर्ष बैरन दो वो भी टूट दो ये टूटो पाओ शायद टूट दो लगा पता ना भी भाई देखते हैं हर्ष बैरन टूटो ना टूटो और यहाँ भी लेता रहे पहले यार पुल टेर साइड में लगा दे एक लो यूँ तो ही है नो साथ में नहीं तो वीडियो पूरी तो था तो चलो भाई ये तो यू खोल दियो अपना बढ़िया तरह ये अपना यू खोल दियो यहाँ में तो यू पत्ती लगा दी जो नीचे वाली रोड बाजी रहे टेरा लग कर दियो बीच रोड पे थडो और अपने हॉलैंड वीरो तो मिला दे हॉलैंड में कमेंट करो जब टेरा ने डालेंगे कि भाई बड़े टेरा ने डाले या ना डाले हॉलैंड यू थडो हॉलैंड भाई मेरे वीरो हॉलैंड चलो और महिंद्रा दी भाई तलस प्लेट खुद दी है तलस प्लेट में देता था दी पानी में दोसाए थे या स्पेंडल टूट तो पर ट्रैक्टर इन तो सब तो बाफा तो हॉलैंड चलो क्या करते हैं तो भाई एक बार स्पेंडल लेता ले दादी में थे स्पेंडल स्पेंडल यहाँ में बसनो यार यहाँ में बसनो फिर बसवा में तेले तानो यार दिमाग खराब तो रहे और तो फिर बसनो दियो चरपन में तो सब दे दी हीरो स्पेंडल मेरे वीरो स्पेंडल मेरे वीरो जल्द सा लग रहा है मैं तो चलो यहाँ में बस नो ही बस थी वैसे थी पहले ड्रो में यूरो ना बस यहाँ रह गए बस यहाँ भाई ये खोल दियो स्पेंडल एक बार ऊपर से थूलनो रह रहा वो तो खोल दियो नया स्पेंडल ले आओ नया स्पेंडल दे रहे हैं इसमें और फिर पहले इससे मतलब छोटे टायर चढ़ा रहे हैं कमेंट करो दे तो इन टायर ने हॉलैंड में चढ़ा देना लेन इसलिए ना अभी चढ़ा रहे पहले याद तो हम तर ले फाइनली भाई अपना भाई बस भी लेता दियो वहाँ में थे यूरो बस तो मैं दीत रहो तो यू बस लेता दियो और भाई अपना और अपने यहाँ पे छोटे टायर ने चढ़ा में कमेंट करो दे तो इन टायर ने हॉलैंड में चढ़ा देंगे पहले छोटे टायर ने चढ़ा दें हमें तो अभी फिर तोड़ दे और फिर हॉलैंड तो और 55 टोचर मारेंगे और फिर 16 टायर तो 55 टोचर मारेंगे 2-3 टोचर तन की मारेंगे भाई फाइनली अपना यू स्पेंडल तो यूबले टायर दियो और यूरो यहाँ में स्पेंडल पोइंदे और छोटे टायर ने चढ़ाएंगे छोटे टायर भीतर धरे बड़े टायर ने भाई तम तो दे तो हॉलैंड में चढ़ा देंगे देखते हैं तो ऐसे भाइयों अपने भाई ट्रैक्टर को टायर चढ़ा दियो यू टायर उतार दियो भी चढ़ा दी 650 थी आए यहाँ में 650 चढ़ा दी भाई मैं जोड़ दूँ हाथ भाई 3 रुपया तरते यू या 855 तैयार करवाओ तो छाती में नंबर आती हो स्पेंडल तो उन भाई देख तो पता है नहीं भाई भी छीन लिया हमारा भाई मैं धोती है ना चलो कोई बात नहीं आओ तो रेडी करते इन टायर ने बताओ कमेंट करते हैं यू हॉलैंड में डाले या ना डाले चलो भाई छोटे टायर चढ़ा दियो देखो एक बार लुक चेकआउट करो छोटे टायर से 750 तो और इस साइड से अरे पीछे है 405 में तक जल्दी सेट चलो भाई ये तो आया साइड में लगा दे टेढ़ो थोड़ो रास्ते और फिर यहाँ करते हैं इस तरह में फिर चलो बंद कर
फाइनली भाई ये टायर बदल दिया और दूसरे बदल रहे हैं यानी भाई फुल दिमाग खराब कर दिया या ऊपर बदल रहे हैं, नहीं तो इस कोई मैटर नो चलाते तू इतने स्पेंडल तोड़ दिया ने, छाती भर दिया मेरी, या ऊपर बदल रहा हूँ और हाथ में भी लग दी, बहुत बुरी चीज़ मर रही है हाथ में। और भाई ताई ट्रैक्टर चाहिए तो मेंटर बता दी, ट्रैक्टर बेच रहा हूँ 3 लाख तो भाई 13 मॉडल है, 12 मॉडल 13 TRC है भाई। फाइनली अपना दूसरा टायर भी आता और दूसरे टायर लाते पीछे ऐसे लाते था अपना बच्चा सो भाई। आज बुलडोजर ने भाई दिमाग खराब कर दिया, नहीं तो हम बदलते नो इतने स्पेंडल भाई 10 दिन भी नहीं चल रहे यार। स्पेंडल ओरिजिनल स्पेंडल ला रहे, 6000 स्पेंडल ला रहे हो यार, पैसे इतना उतल रहा है, बात ही सब ओरिजिनल है। चलो ये तो आज टायर बदल देते हैं। फाइनली भाई ये टायर भी उतार दियो, अब भाई आवे उतारता है छोटे टायर चढ़ा में और यार तम कंप्लीट पिछले थी वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में आवे दी ये थल्लम भाई ये टायर उतरे और हाथन में भी लग दी, चीज बन रही है। और भाई स्पेंडल दे दी दियो, छोटे टायर मेरे पीछे लोग चेक आउट करवाते हैं तो भाई ये दरे अपने भाई अलायंस पे ओरिजिनल टायर जिस भाई तो ये चाहिए भाई कमेंट कर दिए, इन्हें बेच रहे हैं तो ततना भाई ले जाएंगे। और रेट है तो भाई ये मात्र 55,000 रुपया ओरिजिनल अलायंस थे भाई, तो इधर तक ना। और भाई ट्रैक्टर थी लोग चेक आउट करवाऊँ दे दो बैठे यार, जैत हटाना भूल लो, ये तो ट्रैक्टर तो लग रहा हो यार अजीब सा लग रहा हो। चलो पिछले टायर ने भी उतारेंगे, कमेंट करो जब उतारेंगे। अभी ट्रैक्टर ऐसे में बिच बिन रहे हो इनते भी चला देंगे, स्पेंडल ज़्यादा तोड़ रहा है ऊपर ये तर दिया। मिलते हैं एक और वीडियो में, तो भाई चलते हैं अपने आज 55 है और भाई न्यू हॉलैंड लेते हैं, न्यू हॉलैंड और 55 दोनों चलेंगे, टोचर मारेंगे और फिर इससे तल टायर बदलने। आज इससे टोचर मार ले फिर टायर बदलवाएंगे। और एक बार तो मेंटेन बताओ इसमें भाई अगले तो फ्रंट टायर दे रहे ये, और भाई पिछले 18 टायर दे रहे हैं, अभी दे रहे हैं चौरे वारे ने दे रहे हैं। ROPS भाई टाइम लगा दो, ये तो आज सप्ताह लग जाए ROPS आने में, पर ROPS भी मंगा दियो। और भाई इनती बताओ और या तल ट्रैक्टर और भाई ये भी बम्फर बेचा हुआ है, जिन तो पुराने मॉडल तो बम हुआ है 55 वो या बम्फर ले सकते हैं, ये होते 3 बोल्टन थे। और फाइनली भाई पहुँचते लोकेशन पे, लोकेशन ऐसी है यही टूटन पहले भैया, यही टूटो पहले भाई, अब आते पीछे एक बार और टूट दो धर। और भाई दिमाग खराब है रो होता रहे यही करें, यही सही है, पट्टी परी जमीन है ना, यही कर ले भाई देखो हॉल है ये थल्ला दे दिन तर रास्ता नो फ्री तो फिर अपनो ओ स्पेंडल तोड़ दूं कल रात द्वारा। माटी ते सपोर्ट ले रहो है।
अम्बे बब्बे ले भैया ले ओम्बो लिफ्ट लगा लो, ओए लिफ्ट लगा लो रे लिफ्ट। हाँ इनके ये दोनों यो तो जाते ही नहीं लाएगा है यार सब्सक्राइबर बीच में बार बार आ रहे हैं। चल तेरे प्यारे तने छोरा मारो ला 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 ला। भाई तच्चे में तरते देख लियो 55 और न्यू हॉलैंड तो अब एक बार तच्चे में तरते देख ले क्या हुआ है कि हॉलैंड फेस ले जावे तो भाई साहब से भाई पानी दोनों में नो और वजन भी बराबर सही है वैसे कोई एक आध कुंटल फर्क पावे लो तो बड़े टायर में भाई देखते हैं चलो
चेयर बना रहा हो तो बोले हटवाट ये छेड़ दिया रे भालू जी आ जाते हैं बीच में। हट जा। पहले चल तू पहले अरे मेरे अंदर ले करो पहले चल पटरी मोड़ मन ये बीच में दर्शक आ जाते हैं मारा। अरे हट जा यार। छोटे ट्रेन पे चलो बतायो है मैं मतलब ट्रेन तो फरक है और वजन भाई हॉलैंड उतम रहे भैया और पूरा मजा आ मतलब लेती हूँ आज वीडियो धुआंधार आएगी अब चलती है भाई अपने टोचन मारता बुलडोजर पे तो उतरते भाई बुलडोजर टायर बदल ही रहे थे और दो बार भाई हम लोग हॉलैंड मेरे वीरो हॉलैंड। चलो चलते हैं भाई आज के लिए यहीं पर बहुत है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तल तक के लिए लव यू सबरेन।